इसमें 0 ओम, 4 ओम, 8 ओम, 16 ओम और 70 वोल्ट, ठीक है, वो इसमें ऐड किए हुए हैं। उसका तरीका मैं वीडियो के एंड में आपको बता दूंगा। उसके बाद ये हमने इसमें ब्रांडेड मेड इन यूएसए का हीट सिंक लगाया है। ये आप देखिए कितना बढ़िया है। इसमें हमने 6 पेयर यूज किए हैं, 6 पेयर, और जो हमने ट्रांसिस्टर यूज किए हैं उनका नंबर है D1047 और वो प्योर 1 नंबर है, प्योर 1 नंबर है। उसके बाद ये हमने इसमें जो अपना मेन ट्रांसफार्मर है वो यूज किया है, और ये जो है ये भी मेड इन यूएसए है। भाई ये पूरा दिखाएं इस तरफ से, ये मेड इन यूएसए है और बहुत ही जबरदस्त है, ठीक है। उसके बाद इसमें हमने जो कैपेसिटर लगाए हैं वो भी हमने ब्रांडेड मेड इन यूएसए लगाए हैं। भाई नंबर दिखाएं, इसका जो नंबर है वो मैं आपके साथ मेंशन कर देता हूं। इसका नंबर है 10,000 यूएफ 63 वोल्ट में, 10,000 यूएफ 63 वोल्ट में। उसके बाद ये इसका हमने जो वाल्टेक एम्पलीफायर का मेन बोर्ड है, ये हमारा ड्राइवर सेक्शन है, ये इसका सर्किट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बल सारी सरकार दी है, ये सब मेरे माँ बाप की दुआ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब व्यूअर? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। हमेशा की तरह मेरी दिली दुआ है अल्लाह जल्ला शानो हो आप सबको हमेशा फूलों की तरह हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज भी एक नई और लेटेस्ट वीडियो लेकर यूसुफ साउंड मास्टर यूट्यूब चैनल पर मोहम्मद यूसुफ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। हमारे एक बड़े मोहतरम भाई हैं जनाब मोहम्मद इमरान साहब, मोहम्मद इमरान साहब, जो कि जिनकी जो रिहाइश है वो मैं आपको बता देता हूं, जिला शेखुपुरा चच्चो की मलिया स्टेशन, और उनकी जो मस्जिद है उसका नाम है जामिया मस्जिद गुलजार मदीना, जामिया मस्जिद गुलजार मदीना। और उस मस्जिद के जो सदर हैं, मेन सदर, उनका नाम है जनाब मोहतरम मोहम्मद यूसुफ साहब, जनाब मोहतरम मोहम्मद यूसुफ साहब, यानी कि मेरे हम नाम है। और जो उस मस्जिद के खतीब हैं उनका नाम है हाफिज मोहम्मद नदीम साहब, और जो उस मस्जिद के इमाम हैं उनका नाम है हाफिज अली रजा। तो जनाब जो मोहतरम है मोहम्मद इमरान साहब, उन्होंने व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता किया और कहा कि यूसुफ भाई हमने आपकी काफी सारी वीडियोस देखी हैं, तो माशाल्लाह आप बहुत अच्छा काम करते हैं पाकिस्तान में और लोगों को जो अच्छी चीज है वो बताते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि ये आपकी मेहरबानी है, आपने मेरी हौसला अफजाई की। तो उन्होंने कहा कि हमारा जो मस्जिद वाला सेट है ना, मस्जिद की मशीन, या यूं कह ले मस्जिद वाल्टेक एम्पलीफायर, वो बहुत ओल्ड हो गया है और उसमें काफी सारे इशू है, क्या आप उसको अपग्रेड कर देंगे? मैंने कहा जी बिल्कुल, अल्लाह की रहमत से मैं उसको अपग्रेड कर दूंगा। तो उन्होंने कहा अगर हम न्यू बनवा लें, तो मैंने कहा ये भी आप पे डिपेंड है, अगर आप न्यू बनवाना चाहते हैं तो भी ठीक है, अगर अपग्रेड करवाना चाहते हैं तो भी ठीक है। तो मैंने फिर उनको प्राइस बताई, और जब प्राइस बताई तो उन्होंने मस्जिद की कमेटी ने जो सदर है जनाब मोहम्मद यूसुफ साहब और इमरान साहब और हाफिज अली रजा साहब और जो मस्जिद के खतीब है, उन सब ने मीटिंग रखी और उसमें उन्होंने ये तय किया कि आप हमें न्यू एम्पलीफायर बना के दें। तो व्यूअर मैंने उनका एम्पलीफायर जो है अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की अता से मैंने मुकम्मल कर दिया है। और मोहतरम इमरान साहब, मोहतरम सदर मोहम्मद यूसुफ साहब और जो मस्जिद के इमाम और खतीब है, ये खास मैसेज आपके लिए है। मैंने इस काम में अल्लाह के हुक्म से कोई कमी नहीं छोड़ी, ठीक है। और मैंने अपना काम पूरी ईमानदारी से, सच्ची लगन से और बड़ी मोहब्बत से किया है। तो मजीद वीडियो लंबी ना हो, और एक गुजारिश है जो न्यू व्यूअर हैं उनसे गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक यूसुफ साउंड मास्टर को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह की हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आए व्यूअर, मैं आपको जो एम्पलीफायर है उसका व्यू करवाता हूं। जी व्यूअर, ये देखें, ये माशाल्लाह हमने इसमें 1.5 बाई 2.5 का लाइन ट्रांसफार्मर लगाया है और ये फुल कॉपर में है। यूसुफ साहब मोहतरम, सॉरी वो मुझसे बड़े हैं काफ़ी, मोहतरम इज्जत माब यूसुफ साहब और मोहतरम भाई मोहम्मद इमरान साहब, ये मैंने इसमें 1.5 बाई 2.5 का लाइन ट्रांसफार्मर लगाया है। आउटपुट ट्रांसफार्मर भी इसको बोलते हैं। इसमें जो हमारे टर्ने हैं, इसमें 0 ओम, 4 ओम, 8 ओम, 16 ओम और 70 वोल्ट,
ठीक है, वो इसमें ऐड किए हुए हैं। उसका तरीका मैं वीडियो के एंड में आपको बता दूंगा। उसके बाद ये हमने इसमें ब्रांडेड मेड इन यूएसए का हीट सिंक लगाया है। ये आप देखिए कितना बढ़िया है। इसमें हमने 6 पेयर यूज किए हैं, 6 पेयर। और जो हमने ट्रांजिस्टर यूज किए हैं उनका नंबर है D1047 और वो प्योर 1 नंबर है, प्योर 1 नंबर है। उसके बाद ये हमने इसमें जो अपना मेन ट्रांसफार्मर है वो यूज किया है, और ये जो है ये भी मेड इन यूएसए है। भाई ये पूरा दिखाएं इस तरफ से, ये मेड इन यूएसए है और बहुत ही जबरदस्त है, ठीक है। उसके बाद इसमें हमने जो कैपेसिटर लगाए हैं वो भी हमने ब्रांडेड मेड इन यूएसए लगाए हैं। भाई नंबर दिखाएं, इसका जो नंबर है वो मैं आपके साथ मेंशन कर देता हूं। इसका नंबर है 10,000 UF 63 वोल्ट में, 10,000 UF 63 वोल्ट में। उसके बाद ये इसका हमने जो वाल्टेक एम्पलीफायर का मेन बोर्ड है, ये हमारा ड्राइवर सेक्शन है, ये इसका सर्किट है, ये इसका ड्राइवर है, ये इसका इनपुट का सेक्शन है। उसके बाद ये इसके जो 2 ट्रांजिस्टर हैं ये लो पास फिल्टर और हाई पास फिल्टर के हैं। उसके बाद ये माइक चैनल 1 है, ये चैनल 2 है और ये चैनल 3 है, और ये इसका ड्राइवर यूनिट है, ड्राइवर कपल, जिससे हमारी जो 22 वोल्ट है, जो हमारी बेसे 2 बेसे इस मॉड्यूल को जा रही हैं और 2 बेसे इधर सर्किट में आ रही हैं, ठीक है व्यूअर। उसके बाद ये इसकी वायरिंग देखें भाई, दिखाएं। और इसमें हमने ब्लूटूथ यूएसबी भी लगाई है। उन्होंने कहा था यूसुफ भाई इसमें यूएसबी मॉड्यूल आप लगा दें ताकि कभी कभार हम इस पर तलावत या नात चला लें, ठीक है व्यूअर। तो ये इसके कनेक्शन है भाई, दिखाएं। ये 0 ओम, ये 4 ओम, ये 8 ओम, ये 16 ओम। इमरान भाई पहले आपने यूनिटों की तार एक इधर लगा देनी है 0 ओम GND हमारा कॉमन। उसके बाद दूसरी आपने 4 पे लगा देनी है, और माइक का वॉल्यूम आपने हाफ खोल लेना है और मास्टर वॉल्यूम भी हाफ खोल लेना है। अगर आवाज आपको अच्छी महसूस हो, ज्यादा हो तो ठीक है, अगर कम हो तो फिर आपने 4 ओम से तार निकाल के 8 ओम पे लगा देनी है। अगर 8 पे भी कम महसूस हो तो आपने 16 पे लगा देनी है, ठीक है। और अभी मैं आपको इसको टेस्ट करके भी दिखाता हूं। ये देखिए व्यूअर, ये मैं एम्पलीफायर को ऑन कर रहा हूं, ये हमारी पावर की LED ऑन हो गई है और हमारा कूलिंग फैन भी चल गया। और अभी मैं इस पर जो माइक है वो लगा रहा हूं, ये देखें। ये मैंने 1 चैनल पे माइक लगा दिया। व्यूअर आपने गौर करना है, ये मास्टर वॉल्यूम है, थोड़ा सा खोल लेते हैं, और ये माइक का वॉल्यूम है। ये देखिए विसल आ गई। इसका मतलब ये है कि हमारे साथ सेट की जो वॉइस क्वालिटी है बहुत आला है, और जो इसकी फीडबैक है वो भी बहुत आला है, और इसकी आवाज और थ्रो बहुत दूर जाएगी। मैं आपको कुछ पढ़ के सुना देता हूँ। अल्लाह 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 खस खस जिन्ना कतर न मेरा साहिब नो बदया, साहिब नो बदया। मैं बल्लादा रोड़ा पूरा, मैं बल्लादा रोड़ा पूरा, मैं चढ़ाया सारा। अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह। जी व्यूअर, हमारा टेस्ट बहुत ही जबरदस्त हुआ है। अब मैं आपको इसको क्या कहते हैं ऑक्स भी आपको चेक करवाता हूं, और आपसे गुजारिश है जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं वो हेडफोन या हैंड फ्री का यूज करें, ताकि आपको जो इसकी क्वालिटी है वो बेहतर से बेहतर पता चल सके। तो अभी मैं ये लगा रहा हूं भाई, दिखाए। ये हमने ऑक्स केबल लगा दी। इमरान भाई आपने जब MP3 यूज करनी है तो आपने यहां से ऑन कर लेना है। ये देखे ये ऑन हो गया है, और आपने मास्टर वॉल्यूम खोलना है। ये देखे ये आवाज आ गई, इसका वॉल्यूम ये है ऑक्स का भी और ब्लूटूथ MP3 का भी, ठीक है। तो अभी मैं USB को ऑफ करता हूं, और अभी मैं आपको इधर से म्यूजिक जो है वो ये हमने लगाई हुई है, ठीक है जी। तो ये देखे ये मैं प्ले कर रहा हूं, ये मैं जो प्लेयर है उसको मैं बदल रहा हूँ VLC मीडिया प्लेयर।
You don't try anything, so I'ma just keep trying. Every day, see you in the next life, gonna be a better me. Don't change my mind, don't take up today, go to the next way. What's wrong with me? I feel away. Pushing on text, suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool, I'm gonna meditate. I can walk, see, hear, play, see, maybe change my mind, maybe elevate. Every day, in a heartless, you always know what, yes, I'm crazy, but I'm so much I'm okay. Living life, you feel like it's okay. Wait, no, you're going to shit. Wait, no, it's feeling like I'm this. I guess that's okay. Just wanna be happy, how to get there, I'm glad that you asked me. I think it's looking for everyone. Some of us need good at the same time. Some of us need good to overcome. We try to pull between up at the same time. There's so many differences in us. So you gotta say what you want. Every day, जी वीवर, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टेस्ट बहुत अच्छा हुआ है, ऑक्स पे भी और माइक पे भी। तो आखिर में मेरी कोई बात अधूरी रह गई हो या आपको मुनासिब ना लगी हो, उसके लिए मादरत चाहता हूं। और मेरा व्हाट्सएप नंबर आप तमाम हजरात नोट फरमा लें, 0300 430 5398, 0345 430 5398। दोनों नंबर सेम है, एक जैज का है, एक टेलीनॉर का है। आप व्हाट्सएप पे भी मुझे टच कर सकते हैं और कॉल पे भी, ठीक है वीवर। तो वीडियो काफी लंबी ना हो जाए, तो ये माशाल्लाह हमने सुबह जो इमरान साहब हैं उनको हमने इसको डिलीवर करवा देना है। तो किसी भी भाई ने मस्जिद एम्पलीफायर बनवाना हो, पावर एम्प बनवाना हो, या के होम यूज के लिए एम्पलीफायर बनवाना हो, या मिक्सर या के पुराने एम्पलीफायर को अपग्रेड करवाना हो, तो वो हमसे राब्ता करे। इंशाल्लाह चीज का मेयार वैसा होगा जैसा आप चाहते हैं, बशर्ते अल्लाह ताला की अता से। मैं कुछ भी नहीं, क्योंकि गल सारी सरकार दी है। तो आखिर में गुजारिश है, जिन्होंने मेरे अभी तक न्यू चैनल यूसुफ साउंड मास्टर को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मोहब्बाना गुजारिश है वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें, ताकि उससे आपको नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और प्लीज यार आप वीडियो को शेयर भी कर दिया करो। तो आखिर में इजाजत दीजिए, मिलेंगे अगली वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, तब तक अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।